Hello students, today I am going to start lecture second of redox reactions. But before starting new lecture, let's have a quick recap of the previous lecture. In previous lecture of redox reactions, we have covered concept of oxidation and reduction, and thereafter we have covered what are redox reactions. In this lecture, I am going to cover oxidation number and rules, its rules, and some questions. So let's have a quick recap first. So redox reactions. What are redox reactions? As you know, redox reactions are those reactions in which reduction and oxidation goes simultaneously. And then how the word redox is formed. Then classical concept of redox reactions. In this concept, we have talked about some addition of oxygen, like addition of oxygen, and then addition of electronegative element. Here some electronegative element is being added, and then removal of hydrogen. Here hydrogen is being removed, and then electropositive elements removal. So these are the examples of oxidation. Oxidations is addition of oxygen or addition of electronegative element, and oxidation is also removal of hydrogen or electropositive elements, and these are the examples which you have to do. Then comes the concept of reduction. Reduction is removal of oxygen and electronegative element, and addition of hydrogen or addition of electropositive elements, and its related examples you have to do. Then the whole concept of oxidation and reduction. This is classical concept. Now after going through this classical concept, here the definitions of oxidation and reduction related to classical concept. Now some more examples of oxidation reductions, and thereafter we have talked about electronic concept of redox reactions. In electronic concept, we have talked about mnemonic, that is oil rig. Oil oxidation is loss of electrons, whereas reduction is gain of electrons. And thereafter the definition of electronic concepts, and then some examples like formation of sodium chloride. Sodium, which loses electrons, and carbon, which gains electrons, and the substance which loses electrons is oxidized, and which gains electrons is reduced. So oxidation half reaction, reduction half reaction. Thereafter we have talked about oxidizing agent and reducing agent. Where loss of electron takes place is reducing agent. Sodium is reducing agent, and which gets oxidized, whereas chlorine is oxidizing agent. Chlorine is oxidizing agent, and which gains electrons and get reduced. So oxidizing agent and reducing agents definitions, and then formation of sodium chloride. We'll again see the sodium donates electrons and helps chlorine to reduce, so it is reducing agent, whereas chlorine accepts electron and causes sodium to oxidize, so thus it is oxidizing agent. Now finally we are going to start lecture 2.
redox reactions between sodium and chlorine. Here we can see there is complete transfer of electrons from sodium to chlorine. So redox reactions between sodium and chlorine is clearly due to transfer of electron from sodium to chlorine atom. यहाँ पे हम देख रहे हैं कि सोडियम जो है वो इलेक्ट्रॉन कंप्लीटली ट्रांसफर कर रहा है इसको क्लोरीन की ओर. तो यहाँ पे कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रही है, लेकिन ऐसा सिर्फ आयनिक बॉन्ड्स में होता है. अगर हम बात करें कोवेलेंट बॉन्ड्स की तो वहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की कंप्लीट ट्रांसफर नहीं होती है. Like in ionic bonds there is complete transfer, then how to determine electron transfer in covalent compounds. अब covalent compounds हैं, जैसे ये ammonia है NH, ठीक है जी, ये ammonia है. तो यहाँ पे ammonia के outer most shell में आपको पता है तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं. तो यहाँ पे हाइड्रोजन जो है वो इनके साथ बॉन्ड बनाता है बाय शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की ट्रांसफर नहीं हो रही, ठीक है, इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं. ऐसे ही वाटर के केस में भी इलेक्ट्रॉन्स क्या हो रहे हैं, शेयर हो रहे हैं. तो यहाँ पे कैसे डिटरमाइन करेंगे हम कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहे हैं, जैसे हमने सोडियम और क्लोरीन के केस में देखा. तो जैसे हम देख रहे हैं कि हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल है, ऑक्सीजन जो है वो भी न्यूट्रल है, ठीक है, लेकिन ये पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज अटेन करते हैं. कैसे? तो इसका हम रीजन देखते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर में. लाइक इन आयनिक कंपाउंड्स इलेक्ट्रॉन्स डोंट ट्रांसफर कंप्लीटली इन कोवेलेंट बॉन्ड्स. जैसे आयनिक बॉन्ड्स में इलेक्ट्रॉन कंप्लीटली ट्रांसफर होते हैं तो कोवेलेंट बॉन्ड्स में वैसा नहीं होता. इंस्टेड देयर इज पार्शियल ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉनिक चार्ज. तो कोवेलेंट कंपाउंड्स में क्या होता है, पार्शियल ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉनिक चार्ज होता है, जिसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉन शिफ्ट, ठीक है जी. जो पार्शियल ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉनिक चार्ज होता है उसको बोलते हैं इलेक्ट्रॉन शिफ्ट. इन ऑर्डर टू ट्रैक द इलेक्ट्रॉन शिफ्ट, अब इलेक्ट्रॉन शिफ्ट को ट्रैक करने के लिए इन कोवेलेंट कंपाउंड्स साइंटिस्ट ने क्या किया, एक कॉन्सेप्ट दिया जिसको बोलते हैं ऑक्सीडेशन नंबर. तो यहां से आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि आयनिक कंपाउंड्स में क्या होता है, कंप्लीटली ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है, लेकिन कोवेलेंट कंपाउंड्स में होता है पार्शियल ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉनिक चार्ज होता है, जिसको इलेक्ट्रॉन शिफ्ट बोलते हैं. तो उस इलेक्ट्रॉन शिफ्ट को ट्रैक करने के लिए किसमें, कोवेलेंट कंपाउंड्स में साइंटिस्ट ने क्या दिया, हमें एक कॉन्सेप्ट दिया ऑक्सीडेशन नंबर. यहाँ हम देख रहे हैं वाटर के केस में ये इलेक्ट्रॉन शिफ्ट है, तो हाइड्रोजन जो है वो पार्शली पॉजिटिव हो जाते हैं और ऑक्सीजन जो है वो नेगेटिव चार्ज अटेन करता है. ऐसे ही हाइड्रोजन यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज अटेन कर रहा है और नाइट्रोजन जो है वो -3 नेगेटिव चार्ज अटेन कर रहा है. ऐसे ही मीथेन के केस में भी हम देखते हैं हाइड्रोजन जो है वो पॉजिटिव चार्ज अटेन कर रहे हैं और कार्बन जो है वो नेगेटिव चार्ज अटेन कर रहा है. तो यहाँ से आता है उभर के ऑक्सीडेशन नंबर का कॉन्सेप्ट. सो ऑक्सीडेशन नंबर में अगर फर्दर हम देखें तो एक जो है, अगर एक बॉन्ड बनता है, कोवेलेंट बॉन्ड बनता है दो एटम्स के बीच, ए और बी के बीच में, तो एक जो है वो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है और दूसरा जो है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, ठीक है जी. तो इन ऑक्सीडेशन नंबर मेथड इट इज अज्यूम्ड दैट देयर इज कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम
less electronegative atom to more electronegative atom. तो ये हम assume करते हैं क्योंकि actual में ऐसा होता नहीं है, लेकिन एक less electronegative atom है तो दूसरा more electronegative atom है, तो जो चार्ज है वो completely किस तरफ जाएगा, जो more electronegative atom होगा. तो oxidation number जो है defined as the charge or the apparent charge on an atom would have. तो oxidation number क्या हो गया, वो charge या वो apparent charge. ठीक है, apparent मतलब जो हमने assume किया due to electronegativity. वो जो चार्ज होगा वो ऑक्सीडेशन नंबर है. जैसे यहाँ पे HCl का केस है तो हाइड्रोजन जो है ये इलेक्ट्रॉन क्या है, शिफ्ट हो रहा है इसका कहाँ, क्लोरीन की तरफ. तो चार्ज किसकी तरफ जा रहा है, क्लोरीन की तरफ जा रहा है, तो इसलिए हाइड्रोजन जो है वो इलेक्ट्रॉन एक तरह से लूज कर रहा है. ठीक है, एक्चुअल में ऐसा नहीं है लेकिन चार्ज शिफ्ट हो रहा है, तो हाइड्रोजन जो है वो पॉजिटिव अटेन कर रहा है और क्लोरीन नेगेटिव चार्ज अटेन कर रहा है. तो ऐसे ही हम HCl का केस देखते हैं. तो आगे चलते हैं, फाइनली ऑक्सीडेशन नंबर को हम डिफाइन करेंगे. ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ एन एटम इज डिफाइंड एज द चार्ज दैट एन एटम अपीयर्स टू हैव ऑन फॉर्मिंग आयनिक बॉन्ड्स विद अदर हेट्रो एटम्स. तो वो क्या है, वो चार्ज है जो क्या करता है, एटम जो है अपीयर दिखता है कि ये आयनिक बॉन्ड्स बना रहा है दूसरे एटम्स के साथ, या एन एटम हैविंग हायर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इवन इट फॉर्म्स अ कोवेलेंट बॉन्ड. अगर ये कोवेलेंट बॉन्ड भी बनाता है, आयनिक बॉन्ड नहीं बनाता है, कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, तो हैविंग हायर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इज गिवन नेगेटिव ऑक्सीडेशन नंबर. तो बच्चों यहां से आपको क्लियर हो गया होगा कि ऑक्सीडेशन नंबर एक्चुअल में है क्या. तो अब हम देखते हैं कुछ रूल्स रिलेटेड टू ऑक्सीडेशन नंबर. द फर्स्ट इज द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ एटम्स इन देयर एलिमेंटल स्टेट इज जीरो. किसी भी एटम्स का उसका एलिमेंट्री स्टेट में ऑक्सीडेशन नंबर जो है वो क्या रहेगा, जीरो रहेगा. ऐसे ही ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ मोनो एटॉमिक एटम्स लाइक सोडियम जैसे है, तो उसका वही ऑक्सीडेशन नंबर रहेगा जो उसके ऊपर क्या है, चार्ज है. थर्ड है ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन इज प्लस वन व्हेन प्रेजेंट विथ नॉन मेटल्स. जब हाइड्रोजन जो है नॉन मेटल के साथ प्रेजेंट होता है तो उसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस लेंगे, एंड जब हाइड्रोजन मेटल्स के साथ प्रेजेंट होगा तो उसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या रहेंगे, माइनस वन. ऐसे ही फोर्थ रूल है ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ ऑक्सीजन इन मोस्ट ऑफ द कंपाउंड इज माइनस टू. मोस्ट ऑफ द कंपाउंड्स में ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर क्या है, माइनस टू, लेकिन परऑक्साइड्स में माइनस वन है. ऐसे ही फिफ्थ रूल है द मेटल्स ऑलवेज हैव ऑक्सीडेशन नंबर पॉजिटिव. मेटल का जो है वो हमेशा ऑक्सीडेशन नंबर जो है वो पॉजिटिव है, एंड नॉन मेटल के साथ नेगेटिव है व्हेन प्रेजेंट टुगेदर इन आयनिक कंपाउंड. जब मेटल और नॉन मेटल जो है वो एक साथ प्रेजेंट होते हैं तो मेटल्स का जो है, मेटल का पॉजिटिव होगा और नॉन मेटल का नेगेटिव होगा. तो सिक्स्थ इन कंपाउंड्स दैट हैव टू एटम्स. अगर कोई कंपाउंड है उसके दो एटम्स हैं, एक जो है उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो डिफरेंट है, दे हैव डिफरेंट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी. मैंने आपको पीछे बताया द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, उसको नेगेटिव देंगे, और जो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है एटम उसको पॉजिटिव देंगे. ठीक है जी, ऐसे ही सेवन्थ है इन न्यूट्रल कंपाउंड्स सम ऑफ ऑल ऑक्सीडेशन नंबर इज इक्वल टू जीरो. न्यूट्रल कोई कंपाउंड होगा तो उसका ऑक्सीडेशन नंबर का सम जो है वो क्या लेंगे, हम जीरो लेंगे. ऐसे ही एट्थ इन कम्प्लेक्स आयंस, कोई कम्प्लेक्स आयंस है तो सम ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट्स ऑफ ऑल द एटम्स इज इक्वल टू द चार्ज प्रेजेंट ऑन द कॉम्प्लेक्स.
और अगर कोई कॉम्प्लेक्स साइंस है तो उनका जो सम होगा वो किसके इक्वल होगा, जितना उनके ऊपर चार्ज प्रेजेंट होगा। तो अब इन रूल्स को विद एग्जांपल्स हम देखते हैं आगे। सो रूल्स टू असाइन एंड कैलकुलेट ऑक्सीडेशन नंबर, तो जो हमारा फर्स्ट रूल है, फर्स्ट रूल मैंने आपको बताया, ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ एटम्स इन देयर एलिमेंटल स्टेट इज टेकन एज जीरो। फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, क्लोरीन, ऑक्सीजन, फास्फोरस, सल्फर, सोडियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, दीज ऑल आर इन देयर एलिमेंटल स्टेट। सो ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ ऑल ऑफ दीज एलिमेंट्स इज जीरो। तो कोई भी एलिमेंट जो अपनी एलिमेंट्री स्टेट में होगा तो उसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या रहेगा, जीरो। सेकेंड रूल जो हमने देखा वो क्या था, द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ मोनोएटॉमिक एटम्स, मोनोएटॉमिक एटम्स लाइक सोडियम एट्सेट्रा इज टेकन एज वन। कोई भी मोनोएटॉमिक एटम होगा तो उसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या रहेगा, सेम एज चार्ज ऑन इट, क्या रहेगा, जो इसके ऊपर चार्ज होगा। जैसे हमने सोडियम का देखा, सोडियम ऐसे मैग्नीशियम, मैग्नीशियम प्लस टू, ऐसे ही एल्युमिनियम प्लस थ्री, क्लोराइड माइनस, सल्फर टू माइनस, नाइट्रोजन थ्री माइनस। तो ये कुछ मोनोएटॉमिक एटम्स हैं, तो इनका ऑक्सीडेशन नंबर क्या रहेगा, जितना इनके ऊपर चार्ज है। जैसे सोडियम का वन, मैग्नीशियम का टू, एल्युमिनियम का थ्री, क्लोराइड का माइनस वन, सल्फर माइनस टू और नाइट्रोजन माइनस थ्री। ऐसे ही तीसरा रूल है, ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन इज प्लस वन व्हेन प्रेजेंट इन विद नॉन मेटल्स। ठीक है, व्हेन प्रेजेंट विद नॉन मेटल, ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन इज प्लस वन व्हेन प्रेजेंट विद नॉन मेटल्स एंड माइनस वन व्हेन प्रेजेंट विद मेटल्स। इसका क्या मतलब है, जैसे हाइड्रोजन के केस में हम लेते हैं कुछ एग्जांपल्स, जैसे हाइड्रोजन क्लोराइड HF या फिर HCl या फिर अमोनियम फिर H2O। तो यहाँ हाइड्रोजन जो है ये किसके साथ कंबाइन हो रहा है, ये नॉन मेटल्स के साथ कंबाइन हो रहा है, तो यहाँ पे इसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या रहेगा, प्लस वन। ऐसे ही जब हाइड्रोजन जो है मेटल के साथ कंबाइन होगा, लिथियम हाइड्राइड या सोडियम हाइड्राइड, तो यहाँ पे हाइड्रोजन जो है वो क्या रहेगा, नेगेटिव। यहाँ पे इसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या रहेगा, माइनस वन। ऐसे नेक्स्ट केस है फोर्थ, ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ ऑक्सीजन इज माइनस टू इन मोस्ट ऑफ द कंपाउंड बट इन परऑक्साइड्स इट इज माइनस वन। तो ऑक्सीडेशन नंबर जो है ऑक्सीजन का वो हमेशा क्या रहता है, मोस्ट ऑफ द केस क्या रहता है, माइनस टू। जैसे ऑक्साइड्स की बात करें, ऑक्साइड्स ओ माइनस टू, तो ऑक्सीडेशन नंबर रहेगा माइनस टू। ठीक है, फॉर एग्जांपल एच टू ओ NO CO2। लेकिन अगर बात करें परऑक्साइड्स, परऑक्साइड्स की बात करें O2 टू माइनस, तो यहां पे इसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या रहता है, माइनस वन। जैसे परऑक्साइड्स कौन से हो गए, H2O2
Na2O2 and BaO2. तो इन केसेस में ऑक्सीडेशन नंबर ऑक्सीजन का रहेगा -1. ऐसे सुपर ऑक्साइड्स के केस में ऑक्सीडेशन नंबर ऑक्सीजन का होता है -1/2. फॉर एग्जाम्पल CO, KO2, इन केसेस में इसका जो ऑक्सीडेशन नंबर रहेगा वो क्या रहेगा, -1/2. अब कुछ और केसेस हैं जैसे OF2, तो यहाँ पे इसका ऑक्सीडेशन नंबर +2 है, और O2F2 के केस में इसका ऑक्सीडेशन नंबर +1 रहता है. तो इन दो पॉइंट्स को फिर से रिवाइज कर लेते हैं. नंबर 3, जिसमें हमने देखा कि ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन जो है वो +1 रहेगा जब वो किसके साथ कंबाइन होगा, नॉन मेटल्स के साथ, और -1 रहेगा जब वो मेटल्स के साथ कंबाइन होते हैं. ऐसे ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ ऑक्सीजन जो है वो यूजली -2 होता है, लेकिन कुछ स्पेशल केसेस हैं जैसे परोक्साइड्स, सुपरोक्साइड्स, तो इन केसेस में इसका ऑक्सीडेशन नंबर जो है वो चेंज रहता है. जैसे परोक्साइड्स के केस में ऑक्सीडेशन नंबर -1 रहेगा, और सुपरोक्साइड्स के केस में ऑक्सीडेशन नंबर -1/2 रहेगा. ऐसे ही OF2 के केस में ऑक्सीडेशन नंबर +2 है, और O2F2 के केस में ऑक्सीडेशन नंबर ऑक्सीजन का +1 है. अब नेक्स्ट लेते हैं रूल 5th. द मेटल्स ऑलवेज हैव ऑक्सीडेशन नंबर इन पॉजिटिव एंड नॉन मेटल्स इन नेगेटिव व्हेन प्रेजेंट टुगेदर इन आयनिक कंपाउंड्स. अब मेटल और नॉन मेटल जब इकट्ठे प्रेजेंट होते हैं तो मेटल जो है, मेटल का ये मेटल प्लस नॉन मेटल, तो मेटल जो है ये दोनों जब कंबाइन हो तो मेटल जो है वो पॉजिटिव होगा और नॉन मेटल जो है वो नेगेटिव होगा. फॉर एग्जांपल हम लेते हैं NaCl, ये हमने एग्जांपल पीछे की बहुत अच्छी तरह से, तो आपको पता है सोडियम जो है वो पॉजिटिव है और क्लोराइड जो है वो नेगेटिव होता है. ऐसे ही Kf के केस में K मेटल है और फ्लोरीन वो है नॉन मेटल है, तो मेटल जो है उसका ऑक्सीडेशन नंबर पॉजिटिव और नॉन मेटल का नेगेटिव, या जब वो दोनों प्रेजेंट होते हैं किसी कंपाउंड में. तो ऐसे ही नेक्स्ट है 6th रूल जो है, इन कंपाउंड्स दैट हैव टू एटम्स विथ डिफरेंट इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज. जब एक कंपाउंड में दो एटम्स हैं और उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो डिफरेंट होती है, द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव इज टेकन एज नेगेटिव. जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है उसको नेगेटिव लेते हैं उसका ऑक्सीडेशन नंबर, एंड जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है उसको क्या लेते हैं, पॉजिटिव. फॉर एग्जाम्पल इन OF2 द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ ऑक्सीजन विल बी पॉजिटिव एंड ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ फ्लोरीन विल बी नेगेटिव. आपको पता है OF2 का केस अभी हमने पीछे किया, तो OF2 में जो है ऑक्सीजन जो है विल बी पॉजिटिव, ठीक है, और फ्लोरीन जो है वो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो उसका वो नेगेटिव होगा ऑक्सीजन, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव होगा, क्योंकि फ्लोरीन जो है वो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है. नेक्स्ट रूल है हमारा, इन न्यूट्रल कंपाउंड्स द सम ऑफ ऑल ऑक्सीडेशन नंबर इज इक्वल टू 0. कोई भी न्यूट्रल कंपाउंड होगा जैसे NH3H2O, तो इन केसेस में सम ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर क्या रहेगा, वो 0 रहेगा.
सम ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर क्या है, क्या रहेगा, जीरो रहेगा। तो इन कॉम्प्लेक्स आयंस, जब कोई कॉम्प्लेक्स आयंस होंगे उस केस में क्या रहेगा, ऑक्सीडेशन नंबर, द सम ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ ऑल द एटम इज इक्वल टू चार्ज प्रेजेंट ऑन द कॉम्प्लेक्स। तो जब कोई कॉम्प्लेक्स आयन होगा, ये हम आगे जाके करेंगे एग्जांपल में, कि जो चार्ज प्रेजेंट होगा वही उसका सम रहेगा। तो नेक्स्ट हम देखते हैं तो कैलकुलेट द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ अंडरलाइंड एलिमेंट्स इन द फॉलोइंग कंपाउंड्स। अभी यहाँ पे ये कुछ कंपाउंड्स दिए हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ठीक है जी। इन कंपाउंड्स में आपने क्या करना है, इन कंपाउंड्स में जो अंडरलाइंड है, अंडरलाइंड एलिमेंट्स हैं, उनका आपने ऑक्सीडेशन नंबर फाइंड करना है। जैसे अंडरलाइन फास्फोरस, नाइट्रोजन, यहाँ पे Fe का कर, तो ये अंडरलाइंड कंपाउंड है, इनका हमने ऑक्सीडेशन नंबर फाइंड करना है।